सिर्फ एक बार कह दो कि तुम मुझसे प्यार करती हो। तुमने मुझे जो खुशियां मस्तियां जो प्यार दिया है वो सब मैं तुम्हें लौटाना चाहता हूं, सब कुछ लौटाना चाहता हूं। मेरी तकदीर बनाने वाला आ गया। आज मैं ही दूल्हा हूँ, मैं ही पुजारी हूँ, मैं ही बाराती हूँ। हमारे पे संगम का समय आ गया है डोली। तू पापी है, तू गौनी है। ये पवित्र अग्नि तेरे इस पाप की साक्षी नहीं बनेगी, छोड़ दे। पाप पुण्य क्या है, सब भूल गया हूँ मैं। तू मेरी सांसों में बसी है, मेरी धड़कन में बसी है, मेरे रोम रोम में बसी है। तुम ठीक तो हो ना डोली? मुझे माफ कर दो डोली, मैं तुम्हारे बगैर जी नहीं पाऊंगा। मेरी सारी सिद्धियां, सारी तपस्या, मेरा पूरा जीवन मैं तुम्हारे चरणों में अर्पित करता हूं। तुम जीत गई हो डोली, मैं हार गया डोली। आचार्य, मैं हार गया। मेरा एक सपना था कि एक दिन एक राजकुमार सफेद घोड़े पर आएगा और मुझे अपने महल लेकर जाएगा। देख, वो राजकुमार आ गया। डोली,
और पुण्य की शिक्षा देने वाले, तूने मुझे पापिन कहा। सूरज और मेरे पवित्र प्यार को तूने पाप कहा। पाप क्या है, पुण्य क्या है, आज मैं तुझे समझाऊंगी। सूरज का प्यार पुण्य है और तेरी वासना की भूख पाप है। पाप को नीच कार्य करने से ही सुख मिलता है, ये झूठ है। जो कीड़ा गंदी नाली में पैदा होता है, उसे कभी फूलों का बगीचा नसीब नहीं होता। ये गलत है। वासना की आग में डूबी एक पैसों की पुजारन के चुंगल से आज मैंने एक शरीफ और नौजवान को बचा लिया। एक पापिन के बनाए हुए गड्ढे से बाहर निकाला। ये पाप है। अगर ये पाप है तो पुण्य क्या है? अभी उससे जाकर पूछता हूं, अभी जाकर पूछता हूं। उस रात आचार्य का सब कुछ चल गया। कई लोग भागदौड़ में जख्मी हो गए। आचार्य को जेल में डाल दिया गया और कुछ महीने बाद उसे आजाद भी कर दिया गया, पर हथकड़ियां और बेड़ियां पहनाकर, क्योंकि वो अपना मानसिक संतुलन खो चुका था और क्रोधित होकर लोगों से मारपीट करता था। लंदन में डोली सूरज की दुल्हन बनी। जेके मल्होत्रा ने सितारा देवी का केस रीओपन करवाया और कैद से रिहा करवा दिया, लेकिन आचार्य हर रोज एक ही सवाल का जवाब अग्निदेव से पूछता रहा। हे अग्निदेव, सारे ब्रह्मांड को रोशनी देने वाले, बता पाप क्या है और पुण्य क्या है? क्या मैंने कोई पाप किया? कल बताओगे? कल? कल मैं फिर आऊंगा, कल मैं फिर आऊंगा, कल मैं फिर आऊंगा, कल मैं फिर आऊंगा।
मन में नाचूं नाचूं हाँ मैं नाचूं नाचूं मगन मन में नाचूं।